हेलो गाइज, कैसे हैं आप लोग। आज देखने वाले हैं ग्रेनेक्टस डीएक्स के बारे में। यह एक ड्राई कफ की बेस्ट सिरप होती है। इसमें कंपोजिशन क्या होता है, डेस्टोमिथोफेन, हाइड्रोब्रोमाइड एंड क्लोरफेनामाइन मैलेट होता है। इसकी एमआरपी की बात करते हैं तो 138 रुपये इसकी एमआरपी है। यूज की बात करते हैं तो ड्राई कफ, सूखी खांसी हो गया हो, कॉमन कोल्ड हो गया हो, सर्दी जुकाम हो गया हो या सीजन यानी छींकना, उस कंडीशन में ग्रेनेक्टस डीएक्स सिरप का यूज कर सकते हैं। थैंक यू।